We are studying about the image formation in case of spherical mirrors. We have two types of spherical mirrors. The first one is concave. Concave mirror ke case mein jo image formation hai, it can be real or it can be virtual. Before studying the image formation, you should know the difference between real and virtual. Real image hume tab milti hai when the rays actually meet. When the rays actually meet, you can obtain the image on the screen. So real image can be obtained on the screen क्योंकि इस केस में rays सच में एक point पे मिलती हैं और वहाँ पे image की formation होती है. Whereas in case of virtual image, the rays do not meet at a point. We draw the dotted lines as shown in this diagram. As observed on a plane mirror, एक plane mirror में जो image formation है वो हमेशा virtual है. Virtual का मतलब ये है that when you are observing, हम अपनी इस आँख से observe करते हैं तो जो rays हैं as observed from this object ये तो reflect हो जाती हैं, but it appears as if the rays are coming from this point. तो जो object है उसकी virtual image जो है वो हमेशा erect होगी. साइज में डिफर, मैग्नीफाइड भी हो सकती है और डिमिनिश्ड भी हो सकती है, बट द डिफरेंस इज दैट इन केस ऑफ अ वर्चुअल इमेज इट कैन नॉट बी ऑब्टेन्ड ऑन अ स्क्रीन. सो यू विल रिमेंबर दैट इन केस ऑफ वर्चुअल इमेज इज ऑलवेज इरेक्ट, वेयर एज द रियल इमेज इज ऑलवेज इन्वर्टेड. रियल इमेज हमेशा इन्वर्टेड होगी. Second thing is, you should know the difference between diminished and magnified. Magnified means when the size of the image is large, we'll say that it is magnified. And diminished means when the size of the image is small. So when we'll use this word diminished, iska matlab hai size of the image is small. To draw the ray diagrams in case of image formation for spherical mirrors, there are some rules which are required to be followed. If you remember these rules, you can easily draw the ray diagrams. So the first rule says that the ray which is parallel to the principal axis will pass through the focus after reflection. Hum dono mirrors mein ye rule 1 apply karke dekh lete hain. Now this is a concave mirror. Cave jaisa is concave and opposite to it is convex. So a ray which is parallel to the principal axis, remember this line which is passing from the pole is known as principal axis. So a ray which is parallel to the principal axis will pass through the focus after reflection. हम जब भी ऐसी कोई भी ray बनाएंगे जो principal axis के parallel है तो वो reflect back करके focus में से pass करेगी. Concave mirror के case में actually में reflect back कर रही है और convex के case में it appears to be diverging from the focus. सो कॉन्वेक्स के केस में हमने वर्चुअल ड्रॉ किया है और कॉन्केव के केस में रियली द इमेज विल बी ऑब्टेन्ड आफ्टर द रिफ्लेक्शन. रूल नंबर टू इज द रे विच इज पासिंग थ्रू द फोकस विल बिकम पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस. यानी एक रे जो फोकस में से पास कर रही है, यू कैन सी इन दिस डायग्राम एंड सिमिलरली इन दिस डायग्राम ऑल्सो, अ रे विच इज पासिंग थ्रू द फोकस विल बिकम पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. जो भी रे फोकस में से पास करेगी वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होगी. रूल नंबर थ्री सेज अ रे विच इज पासिंग फ्रॉम द सेंटर ऑफ कर्वेचर विल फॉलो द सेम पाथ आफ्टर रिफ्लेक्शन. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट रूल विच सेज जो रे सेंटर ऑफ कर्वेचर में से पास करेगी वो सेंटर ऑफ कर्वेचर में से ही रिफ्लेक्ट बैक करके वापस चली जाएगी, बिकॉज एंगल ऑफ इंसिडेंस इज इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन. सो अ रे विच इज़ परपेंडिकुलर यानी जो 90 डिग्री पे फॉल करेगी वो 90 डिग्री से ही रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगी, जो 0 डिग्री से फॉल करेगी वो 0 डिग्री से ही रिफ्लेक्ट बैक करके वापस चली जाएगी. सो अ रे विच इज़ पासिंग फ्रॉम द सेंटर ऑफ कर्वेचर विल बी रिफ्लेक्टेड बैक एज इट इज. फोर्थ एंड द लास्ट रूल इज रे इंसिडेंट एट द पोल इज रिफ्लेक्टेड बैक मेकिंग द सेम एंगल विद द प्रिंसिपल एक्सिस. तो जो रे पोल को टच करेगी वो सेम एंगल बना के रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगी. सो एंगल ऑफ इंसिडेंस विल बी इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बोथ इन केस ऑफ कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स मिरर. दीज रूल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, सो यू नीड टू रिमेंबर देम. नाउ लेट अस डिस्कस द इमेज फॉर्मेशन.
Now, in case of concave mirror, there are 6 ray diagrams, as you can see. जैसे जैसे position of the object change होगा, वैसे वैसे position of the image भी change हो रही है. And you can see the size of the image changes from diminished का मतलब small size की, same size, enlarged, highly enlarged and enlarged. And nature of the image also changes. You'll get one image which will be virtual and erect. As you have observed in the mirrors, or in case of spoon, if it is placed very close to your face, or in case of barbers, की शॉप पे जाओ तो आप वहाँ पे एक मिरर देखोगे जिसमें अगर हम अपने आप को देखें तो हमें हाईली एनलार्ज इमेज मिलती है. दिस इज़ द केस, यानी कॉनकेव मिरर के केस में हमें वर्चुअल और इरेक्ट इमेज मिलती है इफ़ द ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड वेरी क्लोज टू द मिरर. अदर देन दैट द इमेज फॉर्म्ड इज ऑलवेज रियल एंड इन्वर्टेड. लेट अस डिस्कस देम वन बाय वन विद द हेल्प ऑफ रे डायग्राम्स. नाउ द फर्स्ट केस इज व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी. यू कैन सी हमारे पास ये ए बी इज़ द साइज ऑफ द ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट कहाँ है, इन्फिनिटी पे. जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे हो देन पैरेलल लाइंस आर ड्रॉन्स एंड यू कैन सी अकॉर्डिंग टू द रूल्स अ लाइन विच इज़ पासिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस विल मीट एट द फोकस. तो पहला रूल ये कहता है कि जो लाइन पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस होगी वो मिरर को टच करके फोकस में से क्रॉस कर जाएगी. सिमिलरली सेकेंड इज a ray which is passing from the center of curvature is reflected back making the same angle. यानी जो 0 degree पे fall कर रही होगी वो 0 degree से ही वापस चली जाएगी. और you can say and similarly a ray which is parallel to the principal axis will be reflected back passing from the focus. और जहाँ पे ये सारी rays meet करेंगी वहाँ पे image बन जाएगी. तो आप देख सकते हो इस diagram में ये तीनों rays meet कर रही हैं focus पे. So when the object is at infinity, the image is formed at the focus. So you'll write कि image formation कहाँ पे है, image is formed at the focus. Then what is the size? Size कैसा है, क्योंकि यहाँ पे हमें कोई भी height नहीं मिल रही है object की, image की, तो size जो है वो क्या है, point sized. Or you can write diminished, point sized and diminished. क्योंकि सब rays meet कर रही हैं तो टाइप कैसी होगी, रियल. यानी हमें रियल इमेज मिल रही है क्योंकि द रेज आर एक्चुअली मीटिंग एट अ पॉइंट. सो इन द फर्स्ट केस द ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी, द इमेज इज फॉर्म्ड एट द फोकस, द साइज इज पॉइंट साइज्ड और डिमिनिश्ड एंड द इमेज फॉर्मेशन इज रियल. द दिस इज द सेकेंड केस एंड इन द सेकेंड केस द ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड बियॉन्ड सी. तो हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ है, हमारा ऑब्जेक्ट इज बियॉन्ड सी, यानी सी से कहीं पीछे. हम इन्फिनिटी से कहाँ आ रहे हैं, मिरर की तरफ. तो ऑब्जेक्ट इज बियॉन्ड सी. व्हाट इज सी, सी इज द सेंटर ऑफ कर्वेचर, एफ इज द फोकस एंड पी इज द पोल. ये सब चीज़ें पहले आपको अच्छे से रिमेंबर याद रखनी है एंड देन ओनली यू कैन ड्रॉ द रे डायग्राम्स. सो इन दिस केस अगर ऑब्जेक्ट ए बी जो है वो सी से पीछे है, सो इट इज बियॉन्ड सी. अगेन वील अप्लाई द रूल्स दैट रे विच इज parallel to the principal axis will pass from the focus. A ray which is passing from the center of curvature will be reflected back and again pass from the center of curvature. So, where all the lines meet, ये lines सारी कहाँ meet कर रही हैं, they are meeting at a common point. और जहाँ पर ये सारी lines meet करेंगी वहीं पर हमें image मिल जाएगी. So second thing is image formation कहाँ पे है, तो हम देख सकते हैं image formation is between F and C. So what we'll write the image is formed between focus and center of curvature. How is the size, size कैसा है image का, you can see A dash B dash is the size जो small है, तो हम लिखेंगे it is diminished, actual size से small size है, so we'll write diminished. क्या रेज सच में मीट कर रही हैं, यस द रेज आर एक्चुअली मीटिंग. सो यू विल राइट द टाइप इज रियल एंड रिमेंबर रियल हमेशा इन्वर्टेड ही होगा, सो इट विल बी रियल एंड इन्वर्टेड. नाउ द थर्ड केस इज जब हमने ऑब्जेक्ट को शिफ्ट करके सी के पास ले आए, तो अब हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ है, आर ऑब्जेक्ट इज एट सी, यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे हमारा ऑब्जेक्ट है. तो इमेज फॉर्मेशन, इमेज कहाँ बन रही है, अगेन जो लाइन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होगी दैट विल पास फ्रॉम द फोकस.
जो लाइन सेंटर ऑफ कर्वेचर में से पास कर रही है वो रिफ्लेक्ट बैक करके वापस आ जाएगी. एंड रे विच इज पासिंग फ्रॉम द फोकस, ये जो रे फोकस में से पास करेगी ये पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस वापस चली जाएगी. एंड यू कैन सी ये रे जो प्रिंसिपल एक्सिस से पास कर रही है दे आर ऑल मीटिंग एट अ कॉमन पॉइंट. और वो कॉमन पॉइंट कहाँ पे इमेज फॉर्मेशन कर रहा है, अगेन एट सी, विच मीन्स इमेज फॉर्मेशन इज एट सी. सो इमेज फॉर्मेशन इज ऑल्सो फॉर्मिंग एट द सेंटर ऑफ कर्वेचर. नाउ साइज कैसा है, यू कैन सी द साइज इज सेम, जितना साइज ए बी का है उतना ही साइज ए डैश बी डैश का भी है. सो हम लिखेंगे इट इज ऑफ सेम साइज. एंड इमेज फॉर्म्ड इज रियल, और रियल होगी तो इट विल बी इन्वर्टेड. नाउ इन द फोर्थ केस वेयर इज द ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को हम और पास ले आए हैं, यानी ऑब्जेक्ट जो है अब इट इज बिटवीन सी एंड एफ. सो ऑब्जेक्ट इज बिटवीन सी एंड एफ. एंड अगेन विल अप्लाई द रूल्स, एंड द रूल सेज दैट अ रे विच इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस विल पास फ्रॉम द फोकस, अ रे विच इज पासिंग फ्रॉम द सेंटर ऑफ कर्वेचर विल बी रिफ्लेक्टेड बैक. और जहाँ पे ये दोनों मीट कर जाएंगी वहाँ पे हमें इमेज मिल जाएगी. सो द इमेज इज फॉर्म्ड बियॉन्ड द सी, जो इमेज फॉर्म हो रही है वो पीछे हो रही है, तो हम लिखेंगे इमेज फॉर्मेशन इज बियॉन्ड सी. सो इमेज फॉर्म्ड बियॉन्ड सी. हाउ इज द इमेज, इमेज फॉर्म्ड इज रियल, क्योंकि एक्चुअली में रेज मीट कर रही हैं तो रियल है और इन्वर्टेड है. एंड साइज इज एनलार्ज्ड, यू कैन सी जो ए बी है उसका साइज स्मॉल है, वेयर एज ए डैश बी डैश का साइज बढ़ गया है, तो हम लिखेंगे एनलार्ज्ड. नाउ इन द फिफ्थ केस व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट एफ, यानी अब ऑब्जेक्ट को हम और पास ले आए हैं और ऑब्जेक्ट अब हमारा कहाँ पे है, फोकस पे. व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट फोकस अगेन विल अप्लाई द रूल एंड विल सी अ रे विच इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस विल पास फ्रॉम द फोकस, अ रे विच इज पासिंग फ्रॉम द सेंटर ऑफ कर्वेचर विल गो अनडेविएटेड और वो सी में से पास कर जाएगी. बट यू कैन सी यहाँ पे ये रेज जो है ये मीट नहीं कर रही, इसका मतलब दैट द इमेज विल बी फॉर्म्ड एट इन्फिनिटी. सो यू विल राइट दैट द इमेज फॉर्मेशन इज इन्फिनिटी, इमेज फॉर्म हो रही है इन्फिनिटी पे. एंड इट इज़ वेरी इजी टू रिमेंबर व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट फोकस द इमेज फॉर्म्ड इज एट इन्फिनिटी, एंड व्हेन द रेज आर कमिंग फ्रॉम इन्फिनिटी द इमेज इज फॉर्म्ड एट द फोकस. सो दे आर वाइस वर्सा, अगेन इमेज फॉर्म्ड इन्फिनिटी पे है और रेज मीट नहीं कर रही, और अगर करेंगी तो इमेज फॉर्मेशन विल बी हाईली एनलार्ज्ड, है ना, क्योंकि हमने पिछले डायग्राम में देखा कि इमेज फॉर्मेशन जो थी उसका साइज बढ़ता जा रहा है जैसे जैसे वो पीछे बियॉन्ड सी जाती जा रही है, तो इन्फिनिटी तक जाते जाते इट विल बी हाईली एनलार्ज्ड, एंड सिमिलरली इट विल बी रियल एंड इन्वर्टेड. सो इन द फिफ्थ केस इमेज फॉर्मेशन इज रियल एंड इन्वर्टेड. हमारे पास अब एक लास्ट केस बच गया. नाउ इन दिस केस हम ऑब्जेक्ट को और पास ले आए, तो अब हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ है, अब हमारा ऑब्जेक्ट जो है दैट इज बिटवीन पोल एंड फोकस. तो जब हमारा ऑब्जेक्ट बहुत पास है कॉनकेव मिरर के, देन यू कैन अप्लाई द रूल विच सेज दैट अ रे विच इज ओब्लीकली फॉलिंग एट द पोल, यानी जो पोल को टच कर रही है वो सेम एंगल बना के रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगी, और वो रे जो सेंटर ऑफ कर्वेचर में से पास कर रही है वो वैसे ही रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगी. बट यू कैन सी ये दोनों रेज जो हैं ये डाइवर्ज कर रही हैं, तो ये कभी मीट नहीं करेंगी, यानी इट अपीयर्स कि दे आर डाइवर्जिंग फ्रॉम अ पॉइंट बिहाइंड द मिरर. तो ऐसा लग रहा है कि ये रेज जो हैं वो इस पॉइंट से डाइवर्ज कर रही हैं, तो हम इनको बैकवर्ड एक्सटेंड कर देंगे एंड दे आर मीटिंग एट अ पॉइंट ए डैश बी डैश. सो इमेज फॉर्मेशन कहाँ पे है, इमेज फॉर्मेशन इज बिहाइंड द मिरर. सो यू विल राइट इमेज फॉर्मेशन इज बिहाइंड द मिरर, क्योंकि रेज एक्चुअली मीट नहीं कर रही, तो इमेज फॉर्मेशन कैसी होगी, वर्चुअल. एंड रिमेंबर वर्चुअल इज ऑलवेज इरेक्ट, जैसा कि आप अपने घरों के प्लेन मिरर्स में देखते हैं, हमारे व्हीकल्स के मिरर्स में देखते हैं, यू कैन सी द इमेज फॉर्म्ड इज ऑलवेज इरेक्ट. तो जहां पे भी आपको इरेक्ट इमेज मिले इट इज अंडरस्टूड दैट द इमेज फॉर्म्ड इज वर्चुअल. एंड यू कैन सी फ्रॉम दिस डायग्राम द इमेज फॉर्मेशन इज एनलार्ज्ड, सो द इमेज फॉर्मेशन इन दिस केस इज हाईली एनलार्ज्ड. इन केस ऑफ कॉन्वेक्स मिरर्स द इमेज फॉर्म्ड इज ऑलवेज
virtual and erect. Convex mirrors के केस में image जो होगी वो हमेशा virtual होगी और erect होगी as seen in the mirrors in our vehicles. तो अगर object infinity पे होगा तो image will be formed at the focus, highly diminished, virtual and erect. But as you move the object from infinity to the pole, यानी हमारे पास convex mirror के केस में अगर हम object को infinity से mirror के पास भी ले आएं, तो भी image form जो होगी वो diminished होगी और कहाँ बनेगी? Behind the mirror, mirror के पीछे. As you can see in this diagram, if the object is at infinity, then the parallel rays which appear to be diverging from this point, यानी जो हमारी virtual image होगी वो form होगी focus पे. And if you move this object AB near the mirror, and in the second case, as you can see, a ray which is passing from the center will be reflected back with the same angle, and a ray which is parallel to the principal axis, although convex mirror में से ये reflect back करके वापस चली जाएगी, but when you extend that backward, you can see this passes from the focus. ये जो दो rays हैं which are appearing to be diverging from a particular point, जहाँ पे ये मीट करेंगी वहाँ पे इमेज फॉर्मेशन हो जाएगी. एंड इन दिस केस यू कैन सी दैट द इमेज फॉर्मेशन इज वर्चुअल बिकॉज द रेज डू नॉट एक्चुअली मीट, इरेक्ट एंड ऑफ स्मॉल साइज, डिमिनिश्ड. सो इन केस ऑफ कॉन्वेक्स मिरर वील ऑलवेज गेट अ वर्चुअल इमेज. ड्रॉ दीज रे डायग्राम्स एंड रिमेंबर द रूल्स. And next is the mirror formula, which we'll discuss in the next video. Mirror formula, हम next video में discuss करेंगे. तब तक आप ये ray diagrams और rules को practice.